समुद्र कूल को आसी कंकड़ा न खाई चली जीवी अरे नाही मो आउ कोन अछि गाइस लंबा लंबा लेग पीस प्रोन अछि अच्छा तापर प्रो ये पनीर पड़ियो जंगली चिकेन आउ बारबेक्यू चिकेन आउ बारबेक्यू प्रोन खाई साला परे आसी जे हमर देखि परतुबे बारबेक्यू पनीर। नमस्कार जय जगन्नाथ मु पप्पू पुणी गोटे नुआ फ्रेश वीडियो को आपन को स्वागत। तो आपण माने इंट्रो आउ थंबनेल देखि जानि परथिबे कि आमे आज कोठी जाउछु। तो आपण जदि कैंपिंग लवर तो आपण मानको पई ए वीडियोटी निहाती रहिबो। तो आपण माने ए शीतुआ ठंडा को एन्जॉय करिया पई आपण जदि चाहुचंती तो आपण माने जाई परिबे एई जगह को। तो सांग मानको सहित किबा फैमिली फ्रेंड्स को सहित मस्ती करिया पई चाहुचंती कैंपिंग करिया पई चाहुचंती तो एई जगहटी आपण मानको नागी जबरदस्त रहिबो। तो आसंतु एई वीडियो रे लास्ट पर्यंत लागी कि रुहंतु। तो आम वीडियो जदि भल लागिवो तो लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब कर देबे। आउ एई वीडियोटा को देखंतु आमे कोठी जाउछु आपण माने जानि परिबे कहि दवाटा बेटर रहिबो। तो आमे आज जाउछु गैलेक्सी नेचर कैंप बालेश्वर दुबलागढ़ रे थिबा। तो सेठी केमिति कोन खाइबा रहिबा केमिति कोन प्रिपरेशन केते कोन पार हेड पडुची केमिति कोन रूम पडुची तो से विषय रे आज आमे डिटेल्स रे वीडियोटा बनेबा। तो आपण माने ए वीडियोटा को लास्ट पर्यंत देखंतु आ भरपूर एन्जॉय करंतु। चलो जीवा आसो। तो चलो जीवा आ समस्त को घर उठेबा माने आम संगे ये जे जिबे जानिथिबे तो किए जिबे खांटी भारी पदिया भाई हमरो काका संजय काका जे बी जगन आउ लास्ट रे एडाला हमरो रंजिता। तो समस्त घर उठेबा तापर बाहरिबा 10-15 मिनिट भीतर बाहरुछु आ चलो जीवा। बारीपदार भुवनेश्वर रोड रे ट्रैवल करिवे कि बालेश्वर रोड रे ट्रैवल करिवे आ दांतिया मुहरे चाहा पिया होनी एटा गोटे इम्पॉसिबल कथा। तो आज आम पहुंच जाइछु दुबलागढ़ी ट्रिप रे आम रास्ता रे पहुंच जाइछु दांतिया मुहरे। अब दांतिया मुहरे चाहाटा पी देई बर्तमान आम एठी टिफिन टे कर दबु सकाळ खिया पिया किछि हेनी। तो टिफिन टा कर सला परे चाहा टे पी दबा तापर बाहरिबा दुबलागढ़ी आ आमे मयूरभंज जाडे जीवा मुढ़ी खाइबा आलू चप दोन मौसी मुढ़ी टिके होबो ना। हां मुढ़ी नहले चांस नहीं। बर्तमान मोर टिफिन करवा सरी छी तो एना आमे जीवा टिके चा टे पी दबा। हांडिया भी साइड रे अछि हांडिया टे मार दबा ना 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 चाटा मार दबा तापर बाहरिबा आ तो बर्तमान आपण मैंने देखले कि आमे दातिया मुहारे टिफिन टे कलु चा टे पीलु और बहुत ही सुंदर लगला। से चा को पीवार अनुभूति है ठंडा दिन रे निहाती नियारा। तो आमे अबे बाहरलु दुबलागढ़ी रे थिबा गैलेक्सी नेचर कैंप को। तो चलो जीवा केमिति कोन जिबे आपण तो आम डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे गूगल मैप दे दिया जिवो। तो आपण माने आराम से गूगल मैप देखिकी आप आराम से आसी परिबे टेंशन नबर किछि नै। तो आसंतु जीवा डायरेक्ट गैलेक्सी नेचर कैंप को। तो सेठी देखाओ चलो भाई दुबलागढ़ी रोटा इटा नै थैंक यू। वर्तमान आमे दुबलागढ़ी रे पहुंची जाइछु। तो वर्तमान मैप देखि परतबे ई टाइप रो मैप किछि अछि। तो एठू डाहाण को जीवा पई हबो ई छकरू। वर्तमान आमे दुबलागढ़ी
फाइनाली बीच पहुँचवा पूर्व जो आम गैलेक्सी नेचर कैंप अच्छी से जगह पहुँचवा पूर्व ये जगह गोटे अच्छी यहाँ हूँ गाँटा तो दुबलागड़ी गाँ यहाँ तो आपण मैंने जदि जाऊँच तो आपणकर किसी दरकारी सामग्री किणवार अच्छी तो आपण मैंने यू किपारे बहुत किसी जिनस अवेलेबल अच्छी बहुत किसी दुकान भी अच्छी आपणकर सब किसी दरकारी जिनस एठारे अवेलेबल हो तो चलो जीवा आउ भाई फाइनाली पहुँची गले गैलेक्सी नेचर कैंप तो आस केमती लागुची पुत्र आसिकी बहुत सुंदर लगुच गत वर्ष आम आसीलु किंतु आम आउ गोटे जगह रही तो किंतु गैलेक्सी नेचर कैंप रही बहुत आशा थिला इच्छा थिला कि कौन पे ना यहाँ हूँ दुबलागड़ी सब फास्ट नेचर कैंप तो ए वर्ष आशाटा फुलफिल हो गला तो फुलफिल तो हो गला क्रेडिट गोज टू खांटी बारिपदिया मतलब माने आम काका संजय काका अच्छा निहाती संजय काका को बहुत बहुत धन्यवाद कि हमको नहीं कि आसले एटू टेंट सब देखा गलानी हमको बस टेंट वेंट सब पहुंची गले पूरा जबरदस्त इच्छा जगह एबे तो व्यू एमती अछि रातिर व्यू अलगा प्रकार चलो वर्तमान गाड़ी पार्क कर दबा गाड़ी पार्किंग कर देले तापर जीवा चलो एमती किछि रही गैलेक्सी नेचर कैंप रो रिसेप्शन एरिया आम चेक इन करदे आईडी प्रूफ देखिए आपण आधार कार्ड नहीं आसपारे भोटर कार्ड डीएल सब किसी नहीं आसपारे तो यापर रूम को जा रूम को देखा केमती कौन अच्छी तो रूम रे गले देखा चेक इन कर सारापर चलो भाई रिसेप्शन एरिया जो चेयर गुड़ा पड़े जबरदस्त चेयर माने बीच साइड जो चेयर गुड़ा पड़े से टाइप चेयर गुड़ा पड़ू ब्लू ब्लू चेयर मजा आज फाइनाली वेलकम ड्रिंक्स जाइए वेलकम ड्रिंक्स आप देखिए पड़ोटा अच्छी बड़ पड़ोटा हल्का जेहेतु खरा पड़ी एत दूर आसिलु पहुँचला जो पौड़ पानी मजा बहुत सुंदर बहुत ही सुंदर लगुच प्रिपेरेसन बहुत सुंदर स्टाफ मैंने बहुत सुंदर तो राति भी तो रहा एक्सपीरियंस कहवा आप वीडियो लास्ट पर्यंत देखु एंजॉय करूँ तो फाइनाली आम रिसेप्शन एरिया चेक इन कलापर आमको आम रूम अलॉटमेंट हो तो ये किसी देखिपे टेंट एसी टेंट तो यहाँ गोटे आम रहा आउटा गोटे रहा दीटा रहा आमर टेंट तो एमती किसी टेंट अच्छी तो एमती बाहर बस पूरा टेबुल अच्छी दीटा चेयर अच्छी तो भितर को जीवा देखिया केमती कौन अच्छी भितर तो भाई रे भाई एसी अलग टाइप पूरा माहौल अलग प्रकार भाई सबुठ बड़ कथा भाई सबुठ बड़ कथा टेंट रे एसी लगी बाथरूम पूरा देखिए भाई ना ना ठीक ठाक अच्छी पूरा नीट एंड क्लीन अच्छी गोटे कबोर्ड अच्छी आपण मैंने जिनस पत्र रखिपारे सेफली तो एमती किसी अच्छी बेड तो गदी अच्छी एसी अच्छी लाइट भी बहुत बढ़िया आउ एमती अच्छी गोटे ड्रेसिंग टेबुल आउ ये गोटे किसी रखापी छोट टेबुलटे अच्छी आउ भल अच्छी आउ तो आमे टिके फ्रेश फ्रेश हो आउ जो नेक्स्ट कटेज अच्छी कि कैंप अच्छी टेंट अच्छी जहाँ भी अच्छी एक्सप्लोर करवा टूर करवा आउ चलो आपण मैंने देखिकी जापे ये आम कैंप रहा एटा गोटे कैंप दीटा कैंप नियाही तो एमती किसी लाइन अप अच्छी कैंप रो तो देखिपे एमती 10टा कैंप अच्छी और यार प्राइस रही पर हेड 2500 टंका तो एमती गोटे मझीरे रही देखिपे बसिकी खियापिया करने बसिकी संध्यार मजा मस्ती करने चिल करने तो एमती किसी गोटे अच्छी सामने पोखरी टाइप रो तो यार भ्यूटा मु भावुँ कि संध्या बेले बेटर रहा कौन पाइना ये जो गोटे होती पुल टाइप रो तो ये पोलटा राति रे लाइट फाइट जल सब मस्त लगे भावुँ तो देखिपे ये टोटाल लाइन अप अच्छी 10टा कैंप अच्छी आउ 10टा कैंप्र जी कैंप अच्छी सब 10टा जाक कैंप्र सबूर प्राइस हूँ पर हेड 2500 टंका ता सहित 4 टाइम खाइबा वेलकम ड्रिंक सबकि एवेलेबल रही तो आस एंजॉय कर रला कर तो बर्तमान लंच रो टाइम हो जाए फोन करते भाई कि भाई आपंकर लंच रेडी आसतु खाई जी तो बाहरिकी जावा 2:30 बाजला तो भूक बहुत लगा चलो अगर खाईदे टेसीदे तापर जा बीच आड़े बुलाबुली करवा चलो
बर्तमान आम अच्छु कैंप एरिया पाखे तो मो पछुआ देखिपे कैंप एरिया यहाँ हूँ ट्रिपल बेड कैंपटा आउटे अच्छी डबल बेड कैंपटा 2 जन रही पारे 3 जन रही पारे तो सेटा कपुल टेंटा ट्रिपल कैंपटा तो एमती किसी लाइट अच्छी देखिपे राति बहुत ही सुंदर लगे तो आहरी सेपटे बसिकी खावाई बहुत किसी जगह अच्छी तो ये देखिपे ये किसी अच्छी निआ जावाई बारबिक्यू चिकेन हम बोनफायर हम आउट डीजे व्यवस्था अच्छी लाइट फाइट देकी पूरा बॉक्स बाजो राति सारा पूरा रड़ा हम नाच गीत होगी मस्ती हम आउटे बीच को जावाई रास्ताटा अच्छी तो एमती किसी बसिकी खावाई देखुए बंबूर तैयारी बहुत ही सुंदर लगुच आम लंचटा से कहलु बढ़िया लगुच जो माहौल जो झाऊ गछ ता छाई मस्त लगुच एमती यही कैंप्रे जो मैंने रे ये बाथरूम सुविधा अच्छी जो मैंने कैंप्रे रे बाथरूम यहाँ हैंडवाश सब अच्छी से तो किचन एरिया सेपटे अच्छी लाइट फाइट सब किसी सब सुविधा अच्छी तो ये सब गछ फच सब अच्छी ये बर्तमान आम पछरे थिबा कैंप ये हूँ ट्रिपल सी हूँ डबल दुईटा जाक देखिपे आउ यही कैंप्रे रही बेसी टंका देवाई हम ना जमा केते 1300 टका 1300 टकर 4 टाइम खाइबा प्लस वेलकम ड्रिंक्स रहिबो तो राति सारा रही पारे भरपूर एंजॉय करें मजा मस्ती करें सांग मान सहित प्लस आपन सी बीच देखिपारे बारबिक्यू फारबिक्यू चिकेन अच्छी ता प्राइस भी केमती कौन अच्छी राति पचारिकी बुझिकी आपन को डिटेल्स दे दिया बर्तमान आम अच्छु से जो मुझे ट्रिपल बेड माने ट्रिपल ऑक्यूपेंसी रो कैंपटा और से कैंपटा भितर आसतु देखा कौन किस अच्छी तो मु पूरा ठिया ही परछु जानी परछु तो कौ टाइप रही भितर गोटे लाइट अच्छी तो फैन अच्छी इलेक्ट्रिक बोर्ड अच्छी तकिया अच्छी ब्लैंकेट दिज्व गद्दी भी अच्छी एपटे खुलिकी देखापी झरका अच्छी बहुत ही सुंदर अच्छी भाई बहुत नीट एंड क्लीन अच्छी तो तापर जीवा डबलटा को देखीदे ना से तो कपुल पाली चलो तो बर्तमान आम आसिक पहुँचीचु डबल कैंप पाक को ये भितर गुड़िया पशिक देखा भितर कौन किसी अच्छी भाई ये फैनटा अच्छी स्विच बोर्ड अच्छी उपरे लाइट तो एमती किसी अच्छी 2 जन रही एनफ बहुत जगह अच्छी 3 जन भी शुईज आम ओडिया लोक 3 जन शुईबे 2 जन ठीक अच्छे कपुल रे तो आउ किस कपुल मान बढ़िया जगह कपुल मान जबरदस्त 1300 टंकार पूरा आज्ञा खाଇବା पिଇବା सब माने टेंट रहिबार मजा ए जो गोटे अनुभूति अलग अलग आउ माने अल्टीमेट मजा आसीबो निश्चय खाଇବା पिଇବା तो बहुत ही बढ़िया भाई आ गोटे कथा सुन आमे कथा हो खाଇବା आसी गलानी चलो चलो खाइदो तो बर्तमान आम लंच टेबुल पहुँची जाइए तो बर्तमान लंच टेबुल कौन कौन जिनस अच्छी आप देखी रखी था राइस अच्छी सलाड अच्छी ए सब जिनस अच्छी चिकेन टे अच्छी पनीरटा एटा हूँ चिंगुड़ी माछ पाम्पलेट एटा हूँ जह्नी एटा हूँ डाली आउ बेस्ट फूड हूँ कंकड़ा आउ आपण मैंने जदि समुद्र कूल को आसिकी कंकड़ा टे न खाइबे सी फूड टे न खाइबे तो मजा पूरा पानी हो तो ये गोटे रायमोहन सार को डायलॉग गोटे मन पड़ा हठात तो कहीदेवा कहबा ना कहबा निश्चय तो समुद्र कूल को आसी कंकड़ा न खाई चली जीवी अरे नाही मो खाइदेवा ना मुड़ी हसड़ा दे दीजिए पुत्रा पथरे तो कंकड़ा गुडोटा चलो खाइदेवा बहुत जोर भूक लगा खाई खुआ देगी बीच को जीवा पनीर गोटे पीस नवा चिकेन ग्रेवी देकी भात सांगे खाली नॉनवेज नुहे भेज रो सब आइटम रो टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया अच्छी बाकी बर्तमान आम खाईदबा तापर बाहर जाके डिटेल्स कथा हबा केमती कोन हमर खाइबा एक्सपीरियंस हो ठीक है टेस्ट अच्छी तो अलग प्रकार देखे बर्तमान आमर लंच सरी आउ लंच केमती है कि आप तो देखले वीडियो रे कि बहुत ही सुंदर थिला टेस्टी फूड पूरा समुद्र कूल टेस्टी फूड से भी समुद्र कूलिया जो चिंगुड़ी कंकड़ा अलग प्रकार
मो पछुआड़े देखिपे जो घर अच्छी ये हूँ आमर प्रीमियम कटेज आउ यार प्राइस हूँ पर हेड 2800 टंका। तो से ही 2800 टंका भितर आम जो खाइलु लंचटे आपने देखी तो सही टाइप सबकि फुड इनक्लूड रहिबो। तो या पर जी आउ कि केड़ी कौन अच्छी कटेज सेटा भी देखीद आस। बर्तमान आम अच्छु देखिपे ये हूँ बंबू कटेज नॉन एसी पर हेड 1800 टंका लेखा पड़ो। तो जेहेतु भितर गेस्ट अच्छा तो आम भितर को तो जापरूनी। तो आउ गोटे आम कटेज को पलैचु ये हूँ मो पछाड़ देखिपे ये हूँ 1 2 3 3टा कटेज अच्छी यार प्राइस किसी रहीगला सेमती 2200 टंका। आ मो पछुआड़े देखिपे ये जो लाइन बाय लाइन होगी लाइन अप होगी तो यार प्राइस रहीगला पर हेड 2500 टंका। आपण मैंने सांगसाथी मान सागर आसतु एमती सब बुकिंग करके आम भाया खियापिया करके एंजॉय करूँ। तो आम टे जा रूम को तो ड्रेस फ्रेस चेंज करदे बाहर बीच को डायरेक्ट बीच देखा चलो। तो आपण मैंने देखिपे ये हूँ गैलेक्सी नेचर कैंप रो गेट आउ ये हूँ झाऊ बण आपन पूरा कैंप रु बाहर ये हूँ झाऊ बण। तो आसतु देखा हल्का हल्का ठंडा पड़ानी ता सांगे संध्या भी माड़ी आसला आउ ता सहित ये जो झाऊ बन रास्तार चलिकी जबार मजा टी अलग। तो बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस रहा गैलेक्सी नेचर कैंप्रे। आउ आपण मैंने भी आसतु सांगसाथी मान सागर फैमिली फ्रेंड्स रिलेटिव समस्त सागर आसतु एंजॉय करूँ। आउ आपण मानक जदि आम भिडियोटी भल लगुव तो कमेंट सेक्शन में निहाती कहतु कि केमती कौन लगे एक्सपीरियंस केमती कौन रहा। तो आस जा बीच बुलिया तापर देखिया कौन होउची आउ। सब भाई जल्दी आसो जल्दी बीच पहुंची गले आसो। गत वर्ष यही जगह को ही आसलु यही बीच रे आम बुलाबुली करूँ सांग मान सहित मुझे फुटेज देदेवी आपन को गत थरर। तो गत वर्ष भी एक्सपीरियंस भल रहा आउ जगहटा एमती ही जगहटा दुबलागड़ी। तो आपन को बार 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 आसवाई इच्छा हम ही हम कहीं एଠିକାର लोक एଠିକାର स्टाफ एଠିକାର कैंप एଠିକାର आमर बीच बहुत ही सुंदर। आउ ये देखो आपड़ सबू जगह बीच जाइए ये टाइप फांका कौ जगार पाई देखो आउ जो सनसेट्र व्यू बहुत ही सुंदर आउ एमती किसी एक्सपीरियंस रोची। तो टिके टिके संध्या हो आसला तो टिके बुलीदवा फोटो फोटो शूट टे करदे तापर पुणी कैंप को घूरवा। गोटे कथा कही रखा चाहूँगी आज्ञा तो जो मैंने कपुल अच्छा से बाहर को जावाई पड़ो ना आम मिसाइल सिटी बालेश्वर रे मिनी गोवार मजा है। तो आपण मैंने दुबलागड़ी आसतु तो आराम रे एंजॉय करूँ पूरा फांका बीच रे एंजॉय करूँ टाइम स्पेंड करूँ आराम रे। तो कहीं कहबार ना कहीं देखबार ना कहीं किसी ना आराम रे आस एंजॉय कर लगी कपुल मान कपुल मैंने देखुं तो देखुवे जदि लाइकटा करदे। सबुठ बड़ कथा यहाँ कि ये स्पीड बोट्र व्यवस्था रही आपण मैंने जदि समुद्र भितर को जावाई चाहते स्पीड बोट नहीं कि तो तार व्यवस्था रही आपण जो कैंप रोचे कि गैलेक्सी नेचर कैंप जब आसुँच कहे सी कॉन्टाक्ट नंबर प्रोवाइड करदे। तो आउ आम नाली कंकड़ा खोजा खोजी अध घंटे पलैला आज्ञा नाली कंकड़ार गुड़ देखते मिलूँ देखे आगे संध्या हो देखिया वेट तो करूँ चलो देखिए खोजा। बहुत वीडियो देखी बहुत इंटरनेट रे देखी यूट्यूब रे देखी बहुत किसी देखी ये नालिया कंकड़ा देखा जाए। तो मु वर्तमान सुधा आसला पाखु नालिया कंकड़ा खोजुची पाऊनी। तो वर्तमान जीवाटी नालिया कंकड़ा खोजा खोजी करवा जदि मिल आपको फुटेज देखेबी ना ना कौन करवा कहतु। आपण मैंने वीडियो रे देखी पड़े नाली नाली छोट छोट देखा से सब कंकड़ा गुड़ा। तो कैमेरा ठीक से देखा कि नहीं जानी मैंने देखु
कहतु आपने देखिपे कि नहीं ये सब छोट छोट नाली नाली कंकड़ा देखा सब आ गोटे कथा कही रखुची आज्ञा तो आपण मैंने बुलापी आसुँच तो दया करी माने खराब जिनस पकातु ना ये बिस्कुट जरी पानी बोतल एटी से पकई दूसरी प्राकृतिक सौंदर्य नष्ट हो गोटे बहुत ही सुंदर जगह लोक मैंने बुलापी आसुँच तो टे सफा सुतरा मेंटेन करूँ डस्टबिन जिनस पकातु दयाकोरी आज्ञा मो तरफ एटा गोटे रिक्वेस्ट बोली भावतु फाइनाली आज्ञा आसी सन्धार स्नाक्स तो स्नाक्स अच्छी चाहा आउ पियाज पकोड़ी एमती किसी रही बहुत ही सुंदर लगे बोली भावुची पकोड़ीटा टे खाई देखीदेवा केमती लगुच भाई क्रिस्पी मस्त खाईदेवा तापर से बनफायर होची बारबेक्यू चिकेन फिकेन रेडी तो ये खाई कि जीवा से बुलाबुली करवा मजा नवा बनफायर आस बर्तमान बनफायर रेडी आमे भी रेडी बनफायर पाक जावाई तो से तंदूर पंदूर कौन हो बारबेक्यू चिकेन एका खाईदवा चलो आस का आस एमती किसी हूँ बारबेक्यू चिकेन तो यहाँ आपणकर से जो 1300 टଙ୍କା कहती कि 1800 टଙ୍କା कि 2200 टଙ୍କା कि 2500 टଙ୍କା से भितर इनक्लूड ना यहाँ आप एक्सट्रा एड करेंगे या तो खाई देखा टेस्ट कौन केमती किसी होती तो म्यूजिक टे बजेवा म्यूजिक फ्यूजिक बजे नाच हम राति बनफायर हम तो भिडियो रेडी होगी था भरपूर मजा हम राति शीत को डीजे बापा भाई एटी कौन किस अच्छी कहबे कि चिकेन अच्छी चिकेन बारबेक्यू आउ कौन अच्छी लंबा लंबा लेग पीस प्रॉन अच्छी अच्छा तापर ये पनीर पड़ो अच्छा प्राइस रोचे पर केजी 600 टଙ୍କା चिकेन आउ चिंगुड़ीटा चिंगुड़ीटा रोचे 4 पीस रोचे आइए छोट हेले भी 6 पीस रोचे अच्छा सेटा रोचे प्राइसटा 200 के टिके अच्छा हो ठीक अछि आउ जदि जे नॉन वेज न खाइला ता पई कोन व्यवस्था अछि पनीर हिज मारियो पनीर बारबेक्यू होई परियो अच्छा अच्छा हो ठीक एटा आगु ऑर्डर देबा पे हेबो ना केत समय आगु ऑर्डर देले होई जिवो 2 घंटा आगु ऑर्डर देले मिनिमम अच्छा संध्या को आपन को लेकी रहिले भल लागियो खाया अच्छा अच्छा हो ठीक अछि थैंक यू भाई थैंक यू आपन नाम सर विजय कुमार माइती अच्छा के दिन लेने एटी काम करले खावा 2 वर्ष अच्छा अच्छा हो ठीक अछि बहुत बढ़िया लागला आपन साथ कथा है कि थैंक यू वर्तमान हमरो बारबेक्यू चिकेन आउ जंगली चिकेन आ जाइछि तो एई माहौल रे ए जो लाइट टा जळुजी ता तळे रे बसी कि ए जो खाइबार मजा निहाती अलगा प्रकार रहिबो आमे टिके बारबेक्यू चिकेन नबा एटा टेस्ट करबा जबरदस्त जी आउ जिनस देखुन चिंगुड़ीरा बारबेक्यू प्रॉन बहुत ही सुंदर होती सजे देते पूरा सालाड फालाड सह गोटे चिंगुड़ी खाई देखा ना अलग प्रकार आम आगे खाई दिए वीडियोटा पर जंगली चिकेन आउ बारबेक्यू चिकेन आउ बारबेक्यू प्रॉन खाई सारा आसी आमर देखिपे
बारबेक्यू पनीर तो बहुत ही सुंदर गार्निशिंग कराई। बहुत बहुत धन्यवाद जे सेफ अच्छा एठाकार। तो टे खाई देखा कौ टाइप कौन होती आम सबकि ऑर्डर करूँ टे कौन कि आम टेस्ट सबकि टे ऑर्डर करूँ आउ यही सब जिनस जी आम खाइलु ए सब पैकेज रे इनक्लूड न था आज्ञा। तो आपण मैंने ये जिनस को एक्सट्रा ऐड करके खाई पारे आप जो जिनसा चॉइस हम से जिनसा आप एक्सट्रा ऐड करके खाइबे। तो खाइद अलग प्रकार है। बर्तमान आम अच्छु देखिपे आम गोटे कलकाता हावड़ा ब्रिज तार लाइट भार्सन है यहाँ हूँ लाइट भार्सनटा। तो से टाइप रही बहुत सुंदर लगुच। तो राति फोटो फोटो उठाइवाई बहुत सुंदर अच्छी गोटे पोखरी टाइप अच्छी। तो मझे पुलटे अच्छी तो आराम रे आपन आसले ये फोटो भी उठे पारे बहुत सुंदर एम्बियन अच्छी। तो या साइड रे कैंप तो आप मैंने भाभी पारतु कि कौ टाइप रही जगह। तो कैंप अच्छी सब कैंप अच्छी एटा पोखरीटा अच्छी पोखरी उपरे पोलटा अच्छी ब्यूटीफुल। तो चलो जीवा फायर कैंप आड़ा टे बुली चलो आस डांस टिके हबो डांस टे हम डांस ना वीडियो असंपूर्ण। तो बर्तमान राति ही जाइए आउ लेट करवानी आज्ञा। तो आम रेस्टोरेंट को पलि आसचु आउ रेस्टोरेंट डिनर टे करदे। तो डिनर कौन है बर्तमान सुधा जना नहीं कि रुटी कही दिया। तो वेज कि नॉन वेज देखा। तो चलो जीवा रेस्टोरेंट आउ खाइबा। तो एमती किसी रही साइड स्टेशन आपण मैंने साइड स्टेशन देखिए जानीपे कि नीट एंड क्लीन अच्छी आउ लाइव किचन अच्छी भितर। तो जहाँ दरकार आराम से आप फटाफट कहींपारे आउ भाई मैंने अच्छा आमको सर्विस करने। तो बर्तमान आम डिनर टेबुल ले पहुँच जाइए। आउ डिनर टेबुल ले कौन अच्छी देखिपे रुटी सालाड चिकेन भजा भी था कि भजा मना कली कहीं डोंट वेस्ट फूड। तो खाईदे आगे टेस्ट करवा। हाँ अंडा अच्छी हाँ काका अंडा खाऊँ ये चिकेन जगन्वी चिकेन आसर पाटा भी होनी बढ़िया अच्छी। रुटी बहुत ही सॉफ्ट अच्छी सागर काकुड़ी अलग प्रकार एक्सपीरियंस जहाँ भी कह बहुत जगह ये बुलाबुली कर टाइप खाଇବା एक्सपीरियंस मोर कौटी ना खाଇବା बहुत ही सुंदर थिला। गैलेक्सी नेचर कैंप खासियत होची जे सेफ अच्छी से बहुत ही भल मे भी। तो मीट कराही कल सका जदि टाइम हम मीट करवा सारे किसी कथा हवा। तो एक्सपीरियंस बहुत भल रहा। तो चलो खाईदेवा तापर कैंप को जाइए कथा हवा चलो। तो बर्तमान आम डिनर कर सारिकी पलि आसचु आम कैंप पाक आम कैंप देखिपे यहाँ आम कैंप। तो टिके बसवा बर्तमान निज निज भितर कथा हवा बहुत समय है बुलाबुली कले नाच कूद कले थकी थुआ कले। तो 10-15 मिनट बसवा पेटटा को टिके रेस्ट दवा तापर आराम से जाकि शोवा। सका देखा आपण मैंने भिडियोटी कंटिन्यू देखु सका पुणी ब्रेकफास्ट कौन अच्छे देखा। तो चलो गुड नाइट। तो समस्त को गुड मॉर्निंग आउ सका आमको दिखाई चाहा बिस्कुट आउ ब्रेकफास्ट टाइम हो ब्रेकफास्ट देखिपे होम स्टाइल गोटे मटर तरकारी आउ अंडा
आउ मिठाटा अच्छी आउ परोटा आपण ये जो परोटाटा सका एमती बुड़ेबे आउ एमती अलग पूरा लगुच घरे बस खाऊ भाई मत भी गुटे दियो बढ़िया लगुच नहीं जानतो यार कौन तो ये रहा खाईदे तार बाहर चलो सो फाइनाली वीडियो को शेष कर समय आसी जाइए तो आम एबे गैलेक्सी नेचर कैंप रु चेकआउट करूँ बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस थिला खाଇବା बहुत ही टेस्टी थिला आउ सब रूम नीट एंड क्लीन थिला बहुत ही सुंदर थिला तो आम लगेज लगेज रखदेलु गाड़ी तो आउ संजय काका आउ जगन आसुँच से तो वेट कर तो ये बाहर आती नुआ नुआ ट्रावेलिंग वीडियो देखापी आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे आउ बेल आइकनटा को टिके मार देते कौन पाई ना आम जो नुआ नुआ ट्रावेलिंग वीडियो पकेबू आपण पाक जमी आगे जाऊ तो एमती किसी रहा एक्सपीरियंस तो पुणी देखा आ गोटे नुआ फ्रेश ब्लॉग रे जय जगन्नाथ।